ये जी झांगड़ा की पुल है और ये आप सामने देख सकते हैं, ये सामने बस्ती भी है। और ये जो पानी था वो बस्तियों को टच हो चुका है, घरों को तो मजबूत कर रहे हैं अपने आप तहत। यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्रैक्टर भी लगा है और मेहनत कर रहे हैं। ये आप सामने देख रहे हैं कि घर है और चारों तरफ इसके पानी है। और ये कितना परेशान हो गया, अल्लाह ताला सबकी हिफाजत फरमाए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अमजद अब्बासी। तो आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अमजद पाकिस्तानी। उम्मीद करता हूं सब दोस्त ठीक ठाक होंगे। इस वक्त जी मैं मौजूद हूं ज़िला मुल्तान, तहसील जलालपुर पीरवाला के साथ झांगड़ा की पुल पर। यहाँ पर आप देख सकते हैं दरिया सतलुज में पानी तो बहुत ज़्यादा आ चुका है, लेकिन इस एरिया में ज़्यादातर कपास की भी फसल है और ख़तरा भी है। तो चलते हैं यहाँ का क्या सूरत हाल है आपको दिखाते हैं। आप रहिए हमारे साथ। और आज है 2 सितंबर। ये आप सामने देख रहे हैं कि ट्रैक्टर से बांध को दोबारा मजबूत कर रहे हैं। और अभी देखिए पानी भी बिल्कुल टच हो चुका है बांध को। ये सामने आप देख सकते हैं ये झांगड़े का पुल है। तो ये आगे जो जा रहा है रास्ता जलालपुर पीरवाला की तरफ जा रहा है। और यहाँ से जो जलालपुर पीरवाला का शहर है वो है 20 किलोमीटर आगे। और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बिल्कुल छोटा सा बंद है, क्योंकि इसके साथ फसलें भी हैं किसानों की। तो इसको ये अभी 2 ट्रैक्टर लगाए हैं। तो यहाँ पे क्योंकि पानी और भी यहाँ पे चढ़ रहा है, देख सकते हैं कि बिल्कुल टच होगी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। भाईजान कैसे हैं आप, ठीक है? शुक्र है अल्लाह का, आप सुनाओ कैसे हो? मैं पुल से जा रहा था तो आपको देखा कि आप बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं। यार क्या करें, बस हम गरीब लोग हैं। देखो हमारी उधर वो सामने कपास वगैरह सब खत्म हो गई। अच्छा, जी इस एरिया में भी कपास थी? हाँ, ये सारी कपास थी और मूंगी भी थी सारा। अच्छा। जी भाई। आप देखो अभी हम मेहनत कर रहे हैं ना, कोई हमें कोई सपोर्ट कर रहा है, कोई हमारे जिम्मेदार जैसे एमपी एमएनए जो भी हैं, कोई हमारे पास नहीं है। नहीं तो हम मरियम नवाज से हमारी अपील है, कोशिश करो हमें आपकी कुछ इमदाद करें। हाँ इमदाद तो अच्छा, करें। ये बताएं कि इस एरिया में कितना कपास है आपकी? ये इसमें कपास दिखाए ना इस साइड में। तकरीबन 500 से भी ज़्यादा होगी, 500। अच्छा। जी। इसमें बस्तियां भी बहुत ज़्यादा है, बस्ती वदानोर, बस्ती कलर वाली, अच्छा। पक्के दी बस्ती, ये सारी जो है ना ये अच्छा, हमारे ये जलालपुर पीर वाले के साथ पानी टच हो जाता है या नहीं हो जाता? ये पता नहीं है। अच्छा। ये हमारे झांगड़े वाला पुल है, वदानोर अच्छा। मौजा वदानोर का ये बन है। अच्छा। और इधर कोई आगे फसलों वगैरह को खतरा हुआ, पानी चला गया कि नहीं? बहुत ज़्यादा नुकसान हुए, उधर सामने भी नुकसान दूसरी हुआ। साइड पे? हाँ दूसरी साइड पे भी नुकसान हुआ है, इस साइड पे भी सिर्फ यही जगह बची हुई है। अच्छा। और क्या कोई खबर आ रही है कि पानी कम हो रहा है कि यार बढ़ रहा है? कोई जो है ना मालूमात सही खबर नहीं हो रही। अच्छा, ये बताएं कि 2 दिन पहले यहाँ पे कितना पानी था? ये तकरीबन 2 फुट नीचे था। नीचे था? जी। अभी दिन ब दिन बढ़ रहा है हाँ पानी? बढ़ रहा है, बढ़ रहा है। अच्छा। जी। और आप मेहनत बहुत ज्यादा क्या ये जो करें? खर्चा हो रहा है ये आप खुद ब खुद कर रहे हैं खुद या ब कुछ दे खुद रहा है हुकूमत खुद वगैरह? ब खुद कोई हुकूमत हमें नहीं दे रही। अच्छा। जी। 2024 में जो सैलाब आया था वो 2023 में आया था, 24 में नहीं आया अच्छा। था। जी। तो उस टाइम कोई नुकसान वगैरह तो नहीं हुआ? बहुत ज़्यादा नुकसान, ये फसल वगैरह सब खत्म हो गई थी। अभी अच्छा। जो है ना पानी जो है ना पिछली सतह पर पहुंच गया है। अच्छा। जी अभी तो हम मेहनत अभी कर तो रहे हैं। वैसे कह रहे हैं कि पानी और भी पीछे आ रहा है। पता नहीं क्या हो गया यार। एक तो महंगाई है और आपकी मेहनत भी ज़्यादा बहुत महंगा है, ज़्यादा बहुत है। ज़्यादा। हम भी दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला आप रहमत फरमाए हाँ, पूरे बस। पाकिस्तान में। आमीन आपका आमीन। नाम क्या है? मोहम्मद अल्ताफ। आप यहाँ झांगड़ा पुल के रहने वाले हाँ हैं? जी बिल्कुल, सामने घर है हमारा। अच्छा। ये मेरे मामू का बेटा है, वो मेरा सामने जो है ना बहनोई खड़ा हुआ है। अच्छा। ये मेरा मामू का बेटा है, ये भी सब हमारे साथ मेहनत कर रहे हैं। अपनी तरफ से हम अपनी जेब से सारा खर्चा लगा रहे हैं। ये कोई इमदाद किसी ने भी नहीं ये दी। आपके लिए बहुत परेशानी है, बस क्या टेंशन करें, भी है, क्योंकि परेशानी तो है हमारे। फसलों पर बहुत ज़्यादा खर्चा होता है, मुझे पता है। देखो, कपास की जो ये 2 फसल। गाड़ी लगी हुई है, इस हाँ। तरफ कैमरा घुमा। जी जी, बहुत मेहनत कर रहे हैं। बस क्या करें। बहुत शुक्रिया, थैंक यू जी। ये आप देख सकते हैं कि मेहनत तो बहुत ज़्यादा कर रहे हैं। और अल्लाह ताला से हम भी दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक रहमत करें सब पे। बहुत ज़्यादा यहाँ पे आगे आप देख सकते हैं कपास की फसल है। और ये सामने घर भी हैं। तो ये छोटा सा बांध है जिसकी अगर ये टूट जाए तो ख़तरा हो सकता है इस इलाके को भी। ये सामने क्योंकि घर है, इसके आगे कोई बांध और नहीं है।
तो बहुत बड़ा बंद है, लेकिन ये थोड़ा सा है। आगे आप देख सकते हैं ये छोटा सा बंद है और पानी अभी जो ये बंद को टच भी हो चुका है दरिया का पानी। तो अभी चलते हैं, आपको दूसरी तरफ भी दिखाते हैं वहाँ पे क्या सूरत हाल है। ये सतलुज दरिया आ रहा है और आगे जो हेड पंजनद पे वहाँ पे 5 दरिया इकट्ठे होते हैं। दरिया सतलुज, दरिया रावी, दरिया ब्यास, दरिया झेलम, दरिया चनाब। ये 5 दरिया जो हेड पंजनद पे इकट्ठे होते हैं और जो आगे पानी है वो दरिया सिंध में जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये सामने फसलें थी और सारी डूब गई हैं, क्योंकि जो दरिया का पानी है वो सामने सिर्फ चलता है। इस एरिया में ये फसलें थी और ये आबादी वगैरह थी और यहाँ तक पानी पहुँच चुका है। ये जो सामने मेन बन है दरिया का। दोस्तों इस वक्त मैं झांगड़ा की पुल पे खड़ा हूँ। तो ये भाई आए हुए हैं अहमदपुर शर्किया से, जो कि चावल वगैरह बना के हैं और तकसीम किया है जो लोग जिनके घर वगैरह डूब चुके हैं और बहुत लोग परेशान हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम भाई। ये भाई जान बताएं कि आप किस इलाके में गए हैं ये तकसीम करने के लिए? हम ठीक है ना, झांगड़े पुल के आगे जितना भी बैठे हैं उधर अच्छा। से शमशाबाद हो गया, ठीक है ना, पुल सदीकाबाद के करीब जहाँ जहाँ हमारी जहाँ तक कोशिश थी पहुँचाने की, हमने पहुँचाया है। लोग बहुत परेशान हैं पानी की वजह से। बेशक परेशान है। और ये आप सामने भी देख सकते हैं बहुत ज़्यादा पानी है। बिल्कुल, अल्लाह करम करे, इन भाइयों के लिए दुआ करें। सब भाइयों से अपील है कि कोशिश करें कि मदद पहुँचाएं जल्द से जल्द इधर। बहुत अच्छा लगा और खुशी हुई कि आप इतना सफ़र करके अहमदपुर शर्किया से। हमारा मुसलमान होने का फ़र्ज़ है, क्योंकि हमने जी, जी। कलमा पढ़ा है, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मद रसूलुल्लाह। हमारा हक बनता है कि हम मुसलमानों की फ़र्ज़ हमारा वक्त फ़र्ज़ है। एक जैसा नहीं रहता, बेशक क्योंकि आज उनके साथ है, कल हमारे साथ हो हाँ। सकता है। बेशक। ठीक है, बहुत शुक्रिया, थैंक मेहरबानी, यू। अस्सलाम वालेकुम। झांगड़ा से जलालपुर शहर की तरफ अगर देखा जाए तो इस साइड में बहुत ज़्यादा सैलाब है और सामने भी आप देख सकते हैं कि ये घर डूब चुके हैं पानी में। और ये आप देखें सामने पानी ही पानी है सारा, क्योंकि इस तरफ जलालपुर का शहर है आगे। ये सामने भी आप देख सकते हैं कि घर जो पानी में डूब चुके हैं और ये पानी रोड के साथ ही टच हो चुका है। ये आगे कच्चे मकान हैं और ये सामने भी आप देख सकते हैं कि ये जानवर लेकर यहाँ पे आए हैं, क्योंकि इनके घर जो डूब चुके हैं।